Now we are going to talk about the anti-HIV drugs. All the drugs responsible for inhibition of human immunodeficiency virus are categorized as anti-HIV drugs. For discussing the detail of anti-HIV drugs, first I would like to mention the exact structure of HIV virus. Here is the exact structure of HIV virus. Here you can see that in this structure there is a red color line. This red color line is a capsid. This is a capsid, and this blue color outer blue line is a lipoprotein envelope. In the lipoprotein envelope there are spike like structure, you can see here. In this spike like structure the upper part is GP120, while the stalk of this spike like structure, which is attached to the outer envelope, is GP41. This GP120, glycoprotein 120 and glycoprotein 41, this basically specifically if we talk, the GP120 is responsible for the attachment to the host cellular membrane specific receptor. As we know, the HIV virus contains their genetic material as in the form of single stranded RNA, ribonucleic acid, and inside the genetic material it also have protease and integrase. Protease enzyme, protease, integrase, and reverse transcriptase. So once this virus attaches to this site, right? Once this virus attaches to the specific host cell, there will be the process of endocytosis, and through the endocytosis, there will be the release of genetic material. Once the genetic material along with the various enzyme like reverse transcriptase, integrase and protease, this genetic material with the help of reverse transcriptase converted into DNA, viral DNA, and this viral DNA with the help of integrase enzyme attaches with the host DNA. And this viral DNA now and host DNA, this viral DNA along with the host DNA replicated and forms number of HIV virions particle genetic materials. And once this genetic material formed with the help of protease enzymes, they packaged and processed and formed new HIV virion particle. This HIV virion particle again with the help of neuraminidase attaches to the cellular membrane and come out and infect another cell. Now here from initial you can see this is the written same thing what I have told earlier. Human immunodeficiency virus enter the CD4 cell, specifically it binds to the CD4 cell, where it binds to the CD4 cell because there is the homologous receptor with the GP41 with CCR5 or CXCR4 receptor on human cells. Means jo HIV virus ka jo GP41 hai, GP41 or GP120, wo host cell ke CCR5 ya CXCR4 receptor pe bind hota hai, jo ki present hota hai हेल्पर टी सेल पे, CD4 सेल्स पे. तो ये इसकी मैकेनिज्म है. और अगर इस पे बात करें एंटी-एचआईवी ड्रग्स की, तो एंटी-एचआईवी ड्रग्स हम कई कैटेगराइज करेंगे, लाइक वो ड्रग जो रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज को इनहिबिट कर रही हैं. अब रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज क्या था? रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम था जो कि ऑलरेडी वायरस के अंदर था और वो कन्वर्ट कर रहा था वायरल आरएनए को डीएनए में.
तो अगर रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज को हम इनहिबिट कर देंगे तो जो वायरल का आरएनए है वो डीएनए में कन्वर्ट नहीं होगा। अब जब वायरल डीएनए में कन्वर्ट नहीं होगा तो वो इंटीग्रेट नहीं होगा किससे, होस्ट सेल के डीएनए से, फर्दर रेप्लिकेशन नहीं होगा। तो अपन को सिंपल इतना समझना है कि रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज इनहिबिटर में दो तरीके की कैटेगरी होंगी, न्यूक्लियोसाइड रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज इनहिबिटर एंड नॉन न्यूक्लियोसाइड रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज इनहिबिटर। न्यूक्लियोसाइड रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज इनहिबिटर कंपिटिटिवली ब्लॉक करेंगी रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज को, जबकि नॉन न्यूक्लियोसाइड रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज इनहिबिटर नॉन कंपिटिटिवली ब्लॉक करेंगी। दोनों ब्लॉक करेंगी रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज को, ओनली द डिफरेंस इज दैट वन बाइंड्स कंपिटिटिवली एंड अनदर बाइंड्स नॉन कंपिटिटिवली। तो आपका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, लेट सपोज अगर आप रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज इनहिबिटर, न्यूक्लियोसाइड रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज इनहिबिटर की बात करें, लाइक एज जैडिविडिन, स्टेविडिन, एबाकैविर एंड लैमिविडिन, तो सिंपल है, सेम जैडिविडिन कन्वर्टेड फाइनली इन द जैडिविडिन ट्राइफॉस्फेट विच इज एक्टिवेटेड फॉर्म, इट बाइंड्स टू रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज। रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज को ही हम आरएनए डिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज बोलते हैं, तो वो इनकॉर्पोरेट हो जाएगा इनटू वायरल डीएनए में और प्रीमेच्योर चैन टर्मिनेशन हो जाएगा, मतलब उसमें वायरस का जो फर्दर रेप्लिकेशन है वो नहीं होगा, उसकी सिंथेसिस नहीं होगी। नेक्स्ट की बात करें तो नॉन न्यूक्लियोसाइड रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज इनहिबिटर हमारे जैसे नेविरैपिन है, डेलावेरिडिन है, एट्रावेरिन है, तो सेम मैकेनिज्म है। फिर अगर प्रोटीएज इनहिबिटर की बात करें तो अगर ये स्ट्रक्चर आप देखते हैं तो यहाँ पे प्रोटीएज का जो फंक्शन था वो फंक्शन ये था कि टोटल पैकेजिंग या असेंबलिंग कर रहा था वायरस पार्टिकल की, तो वो पैकेजिंग असेंबलिंग उसकी वायरस पार्टिकल की नहीं होगी, इट मींस न्यू फॉर्मेशन ऑफ वायरस पार्टिकल नहीं होगा। तो इस स्टेप को आपको प्रोटीज, इसमें लिखा भी है एचआईवी प्रोटीज एक्टिविटीज एसेंशियल फॉर द एक्टिवेशन ऑफ वायरल एंजाइम एंड एचआईवी रेप्लिकेशन एंड ऑल्सो फॉर द प्रोडक्शन ऑफ मैच्योर वेरियन वायरल एक्टिविटी, और एडवर्स इफेक्ट इसके नोजिया, वॉमिटिंग, डायरिया, इंक्रीज सीरम कोलेस्ट्रॉल। तो आप ये सब याद करिएगा, ये पर्सनल इंटरेस्ट का है, आप उसके कितने डेप्थ में जाते हो। तो दिस इज ऑल अबाउट योर एंटी एचआईवी ड्रग्स।